बॉडी को 4 पार्ट्स में बांटा गया है। ये फर्स्ट पार्ट है हेड। इसका पार्ट होता है ट्रंक। लास्ट पार्ट इसका टेल है। एंड नीचे ये दोनों क्या है, इसके लेग्स हैं। इसकी बॉडी 4 पार्ट्स में बटी हुई है, हेड, ट्रंक, टेल एंड लेग्स। बर्ड्स की मेन विशेषता है कि इसके पास 2 पंख होते हैं। पंखों को कहते हैं विंग्स, यानी कि 1 पेयर विंग्स। एक जोड़ी पंख, यानी 2 पंख है इनके पास, एक पूंछ होती है और 2 पैर होते हैं। कितने पैर इसके? 2। फिर पैरों का ढांचा देखिए, आगे की तरफ 3 उंगलियां, पीछे की तरफ एक छोटा सा मोटा होता है, उसे टो कहते हैं। और जो आगे की तरफ 3 उंगलियां, उसको क्या कहते हैं? क्या मीन्स पंजे। पंजे से ये अपनी किसी भी जगह बैठते हैं, वैसे पकड़ने का काम करती है। डालियों को पकड़ लेती हैं, पेड़ पे बैठती है, कुछ डाली को पकड़ने का काम, या फिर इन पंजों की सहायता से ही वे कीड़े मकोड़ों को भी तो पकड़ सकती है। स्टिक्स को पकड़ के कहीं भी खड़ी है। आपने बर्ड्स को कभी कभी तारों पर बैठते देखा होगा, पेड़ों पर बैठते हैं, कभी कभी हमारे घर पे भी आ जाते हैं। अब हम जानते हैं इस बर्ड्स के बारे में, ये उड़ते कैसे हैं। ये अपने पंखों की सहायता से उड़ते हैं। इनके पंखों में ऐसा कौन सा मेन पार्ट्स है जो इनको उड़ने में सहायता देता है, उसे बोलते हैं फ्लाइट फीडर। फ्लाइट फीडर ये जो निकले हुए हैं, ये इनके पंखों से जुड़े होते हैं। फ्लाइट फीडर के जो मसल्स होते हैं बहुत ही स्ट्रांग है, जो पंखों को ऊपर नीचे करने में मदद करते हैं, जिसकी सहायता से चिड़िया आकाश में आसानी से उड़ सकती है। अब इसकी टेल का क्या काम है? टेल का काम है डायरेक्शन चेंज करना, यानी दिशा। ये अपना उड़ते समय अपनी दिशा को परिवर्तित कर सकते हैं। यदि कोई चिड़िया पूरब जा रही है तो अपने टेल को का डायरेक्शन चेंज करके वो पश्चिम जाती है, तो कभी उत्तर तरफ जाती है, कभी दक्षिण जाती है। तो टेल का काम है दिशा को बदलना। ये दिशा चेंज कर लेते हैं आसानी से, और बर्ड्स आराम से किसी भी दिशा में उड़ सकते हैं। अब हम जानते हैं ये बर्ड्स की जो बॉडी होती है, बॉडी के अंदर बोन आपने पढ़ा है पिछले वीडियो में, हमारे शरीर के अंदर बोन्स और मसल्स हैं। तो बोन्स, इनके जो बोन्स होते हैं यानी हड्डियां होती हैं, वो किस टाइप की होती है? वो खोखली होती है, यानी कि अंदर बिल्कुल खाली स्पेस, यानी खाली जगह। तो आप जानते हैं कि किसी भी
पे लेग है, इनकी बॉडी के जो बोन्स हैं वो खोखले होते हैं, जिससे इसका बॉडी हल्की होती है और ये आसानी से ऑपरेट हो सकते हैं।